गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम इंग्लिश पढ़ेंगे और आज हम इंग्लिश में साउंड ऑफ ओ पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों। बच्चों, सबसे पहले हम इन्हें पढ़ेंगे इनकी स्पेलिंग्स के साथ, उसके बाद हम इनको अपनी इंग्लिश की कॉपी में लिखेंगे भी। ठीक है, तो बच्चों मेरे साथ साथ बोलना। DOG डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। FROG फ्रॉग, फ्रॉग मीन्स मेंढक। TOP टॉप, टॉप मीन्स होता है बच्चों लट्टू। COT कोट, कोट मीन्स होता है खाट। POT पोट, पोट मीन्स मटका। BOAT बोट, बोट मीन्स नाव। COAT कोट, कोट मीन्स कोट। GOAT गोट, गोट मीन्स बकरी। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हम इन्हें पढ़ेंगे। ठीक है, लर्निंग स्किल्स को। ठीक है, तो मेरे साथ साथ बोलना। यहाँ पे देखो बच्चों, OD OG OP OAT, इन्हीं से यहाँ पे सारे वर्ड बने होंगे। ठीक है, OD इन सब वर्ड में यूज हो रहा होगा। ठीक है, जैसे बोर्ड, कोट, गोड, मोड, नोड, रोड। अब यहाँ पे देखो OG डॉग, फॉग, फ्रॉग, हॉग, जॉग, लॉग। ठीक है, अब यहाँ पे OP कोप, ड्रॉप, फ्लॉप, होप, स्टॉप, टॉप। ठीक है, अब यहाँ पे OAT का यूज होगा बच्चों, जैसे पोट, कोट, गोट, लोट, फ्लोट, थ्रोट। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हम इन्हें अपनी इंग्लिश की कॉपी में लिखेंगे। ये बच्चों आपको अपने घर पे दोबारा पढ़ना है। ठीक है, मैंने तो अभी पढ़ा दिया है आपको, आपको दोबारा से इनको पढ़ना है स्पेलिंग्स के साथ। ठीक है बच्चों, अब हम इन्हें इंग्लिश की कॉपी में लिखेंगे। बच्चों ये देखो, इंग्लिश की कॉपी ले ली मैंने। अब सबसे पहले हम हेडिंग मेंशन करेंगे। साउंड ऑफ ओ। ठीक है बच्चों, अब हम लिखेंगे बच्चों DOG डॉग। डॉग मीन्स क्या होता है बच्चों? डॉग मीन्स होता है कुत्ता। ठीक है, उसके बाद लिखेंगे हम FROG फ्रॉग। फ्रॉग मीन्स होता है बच्चों मेंढक। ठीक है, उसके बाद बच्चों TOP टॉप। टॉप मीन्स बच्चों, अरे लट्टू। ठीक है बच्चों, उसके बाद बच्चों COT कोट, कोट मीन्स खाट, खाट। ठीक है, उसके बाद बच्चों POT पोट, पोट मीन्स मटका। ठीक है बच्चों। बच्चों ये 5 साउंड ऑफ ओ मैंने आपकी कॉपी में कराए हैं। ठीक है, आपको इन्हें अच्छे से याद करना है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे जितने भी वर्ड हैं साउंड ऑफ ओ के, ये भी आपको अच्छे से लर्न करने हैं। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।